And that means whenever we have to find the direction, whenever we have intensity. If you are moving towards east, velocity, subtraction, addition, whatever it will be, it is along east only. My question is, एक particular direction उसमें रह जाता है. जैसे आप यहाँ से किलोमीटर सब्ट्रैक्ट कर रहे हो तो किलोमीटर रह जाता है. किलोमीटर स्क्वायर से किलोमीटर स्क्वायर मीन्स किलोमीटर स्क्वायर रह जाता है. ऐसे आप एक डायरेक्शन से उसी डायरेक्शन के माइनस कर रहे हो. सपोज आप 10 किलोमीटर इस डायरेक्शन में जा रहे हो, 8 किलोमीटर उसी डायरेक्शन में गए, ठीक है? तो 10 प्लस 8, 8 किलोमीटर बैक करके आ गए, 10 माइनस 8 किलोमीटर है ना, बट देर इज ए डायरेक्शन, यस और नो? यस. यू आर नॉट मूविंग परपेंडिकुलर एट दैट टाइम. Ma'am, what will be the direction of the object if it is at rest? If it is not moving from the starting, it is at rest and the direction is arbitrary. If it is already in motion coming to rest, it has a tendency to move in the same direction. Because we begin, there are two different places. Arbitrary direction. Ma'am, null vectors ka aap sirf yehi likho, null vector is having a direction. विदाउट मैग्नीट्यूड. कौन सी डायरेक्शन कितने वे में रिप्रेजेंट करेंगे, नो नीड. नॉल वेक्टर मीन जीरो मैग्नीट्यूड विद डायरेक्शन. इफ नॉल वेक्टर इज ऑफ एक्सीलरेशन, इट हैज द डायरेक्शन ऑफ एक्सीलरेशन. वेलोसिटी, इट हैज द डायरेक्शन ऑफ दैट. द बॉडी इज एट रेस्ट, नो डायरेक्शन. सपोज यू आर मूविंग लाइक दिस, आप यहाँ से आके यहाँ पहुँच गए. यू स्टार्टेड फ्रॉम द पॉइंट ए, यू रीच एट द पॉइंट बी ए. Again, what is the displacement? Displacement is zero. But what is the direction of the displacement? This one. Any kind of random direction, they do. Displacement, ye direction, like this. If you're moving, you have a tendency to move like this. Tangential direction hoga. Displacement in a circular path, when only one turn is completed, is zero. That is a null vector. But it is having a direction, tangential. Having a tangential direction. I hope the answer is clear. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Now listen, physics में theory अगर आपको clear करना है, theory आपको physics का depth knowledge लाना है, the best book is Halliday, Resnick and Walker. This is the original book. इसी से कॉपी होके यू आर हैविंग एनसीईआरटी. अदरवाइज फॉर थियोरी एच सी वर्मा एक्सप्लेनेशन आर वेरी गुड, बट फॉर न्यूमेरिकल प्रैक्टिस ओनली वी हैव गिवन यू एस एल अरोरा. डोंट सी द थियोरी पोर्सन ऑफ एस एल अरोरा. दिस इज एन इंडियन ऑथर बुक. डोंट सी द थियोरी पोर्सन ऑफ एस एल अरोरा. Only see the numericals given at the back of every unit. It will give you a good practice. We are having 1,000 books available in the market, Indian authors. But these are the origin book, foreign authors, English authors. यहाँ से copy होके NCERT आया है. Okay. Vanshika, it is your doubt? Yes, ma'am. Don't follow the language of SL Arora. I have never told. SL Arora is for numerical practice only. Okay. We are with vector addition. Vector addition, subtraction, हम तीन phenomenon कर चुके हैं. One is vector का addition है. हमारे पास vector का subtraction के knowledge है. हमारे पास vector का resolutions के knowledge है. Yes or no? We are having these three phenomenon already we have done. Yes or no? Tell me. Resolution, addition and subtraction, three phenomena we have done. But based on that, let us take some numericals. Suppose you are having a vector like this. You don't know what is this vector, but the x component is given to you, 40 newton. Let the y component is given to you, 40 root 3 newton. What is this vector? What is x?
x इज अ वेक्टर जिसका x कंपोनेंट है, नेम चेंज कर देते हैं, p इज अ वेक्टर जिसका x कंपोनेंट है 40 न्यूटन, px इज गिवन टू यू 40 न्यूटन, py इज गिवन टू यू 40 इनटू रूट 3 न्यूटन, व्हाट इज p? रिजल्टेंट ये डायग्राम में नहीं दिया जाएगा मैम, कोई मैम एंगल भी तो होगा, एंगल भी तो होगा, तो वही एंगल तो आप फाइंड आउट करोगे ना, देन यू विल फाइंड आउट द वेक्टर, फर्स्ट यू फाइंड आउट द एंगल देन यू फाइंड आउट द वेक्टर, ओनली 25 स्टूडेंट्स देयर. Yes, where are you? Sanket, are you here? Yes, ma'am. Dishita, are you here? Yes, ma'am. Dishita, try it. X component ka lijiye. 60 degree. 60. X is 60 newton. Yes, ma'am. Theta kitna hai? 60. Theta is 60 degree. Ma'am 30. Ma'am 30 होगा theta तो. Someone is telling theta is 30. Someone is telling theta is 60. But my question is what is p vector? जिसको हम resolve किए. px यहां से आपको समझ में आ जाना चाहिए, px is p cos theta, x component means cos theta component, py is p sin theta, p cos theta is 40 newton, p sin theta is this one, then इसको divide करो, p sin theta divided by p cos theta, कितना आ रहा है, tan theta, tan theta is how much, 40 root 3 divided by 40 is root 3, tan theta root 3, कौन सा एंगल है, theta कौन सा एंगल है, theta is 60 degree. 60. You are getting theta 60 degree. Tan theta root 3. ठीक है ना? Tan 31 by root 3. Yes or no? Ma'am, please comment 80. क्या क्या? Please comment 80. Yes. P is coming 80. Then if theta is equal to 60 degree, then P cos theta is 40. What is P? P is equal to 80 न्यूटन, ये तो निकालना आएगा, P is 80 न्यूटन, the correct answer is 60 degree 80 न्यूटन, any doubt here, correct answer is, Vansika, tell me, no ma'am, no doubt, Aryan, have you understood, yes ma'am, okay, Vabhya Bharadwaj, Vabhya Mishra, I hope you all have understood, this is simple question, x component, y component दिया हुआ है, find out the main vector and the angle, okay? I hope so. You have understood this one. This is the simplest problem. Now you see, if are given, a is equivalent to 3i means 3 meter along x-axis plus 2j minus 3k. 3 dimensional में, 3 meter along x axis, 2 meter along y axis and minus 3, that means minus k axis में 3 meter and b is equivalent to 6i minus 2j plus 4k, आपको पूछा गया a plus b find out करना, you can do simple addition, x axis के term, x axis के coordinate x के साथ ही add होगा, y के साथ, z के साथ, tell me the answer, 9 i cap plus k cap plus k cap, k cap, y is 0, understood, simple addition, ये आपका algebraic addition चलेगा, next a minus b, a minus b कितना होगा, minus 3 i cap minus 4j cap. Ma'am, plus 4j cap.
प्लस फोर जे कैप माइनस सेवन के कैप माइनस सेवन के कैप एनी डाउट हियर any doubt here addition subtraction simple addition and subtraction okay ma'am last mein minus k cap nahi aana chahiye minus k cap aana chahiye minus 3k minus 4k okay ma'am theek hai minus 7k correct hai a plus b a minus b both are correct now you see ye same question hai but in different language mein diya hai you have to find vector ab फाइंड ए बी ए टू बी तक वेक्टर को फाइंड आउट करो एंड ए के कोऑर्डिनेट इज गिवन टू यू आप कुछ भी ले लो वन टू माइनस वन बी के कोऑर्डिनेट दिया हुआ है थ्री माइनस टू आपको ए बी फाइंड आउट करना है हाउ टू फाइंड आउट ए टू बी तक डिस्टेंस कैसे फाइंड आउट करोगे सपोज इट इज यू हैव टेकन ओ से ए तक O से B तक यू हैव टू फाइंड आउट AB व्हाट इज द वैल्यू ऑफ AB मैम 4 i कैप माइनस 3 j कैप k कैप 4 i कैप व्हाट यू हैव डन यू हैव टेकन O टू B आपके पास क्या आ गया 3 i माइनस 2 j माइनस 2 k O टू A कितना आ गया इट इज योर i प्लस टू जे माइनस के आपको बी टू ए तक आना पड़ेगा तो ओ बी माइनस ओ ए इज योर ए बी ए टू बी मीन्स बी फाइनल पॉइंट है ए इज योर इनिशियल पॉइंट तो ओ बी माइनस ओ ए कितना है ओ बी माइनस टू आई कैप माइनस फोर जे कैप माइनस के कैप आई थ्री आई माइनस आई इज योर टू आई माइनस टू जे इज माइनस फोर जे माइनस टू के माइनस माइनस प्लस के इज योर माइनस के ओके ये अंडरस्टूड है आर्यन आर्यन टेल मी सिंपल मैथमेटिक्स कर रहे हैं यस मैम कनक हिमांशु हिमांशु यस मैम ओके नाउ यू कम वी आर मूविंग फ्रॉम सिंपल्स problem to complex problems gradually you are given a vector a vector is 3i plus 2j minus 3k theek hai aapko pucha gaya a vector ka modulus kitna hai what is the mod value of a modulus kitna ho jayega 22 crore 3 ke square प्लस टू के स्क्वायर प्लस माइनस थ्री के स्क्वायर अंडर रूट आर वेक्टर समझाए थे पोजीशन वेक्टर इन स्टडीज क्लास व्हाट इज द वैल्यू नाउ 22 रूट 22 अंडर रूट यस मैम अंडर रूट अंडर रूट 22 Now, if I ask you what is a cap, what will be your answer? 3i cap plus 2j cap minus 3k cap upon root 22. Minus 3k cap upon root 22. ये किसको समझ में नहीं आया? कल के दिन में हम आपको समझाए थे a vector का meaning है a modulus into a cap. A vector आपका ये दिया हुआ है. A modulus आप find out किए. So what is a cap? A cap is a vector divided by a modulus. Write down this. इसको लिख के रखो क्योंकि आगे जाके ये कॉम्प्लेक्स फॉर्म में आ जाएगा आपको एक से चार पांच वेक्टर का निकालना होगा ओके अंडरस्टूड लक्ष्य बंसल आर यू अंडरस्टैंडिंग लक्ष्य यस मैम आर यू राइटिंग लक्ष्य आप लिख रहे हो ये यस मैम अगर आपको इसी क्वेश्चन का टर्म देखो ये क्वेश्चन दिया है ए इज वेक्टर लाइक दिस फाइंड ए यूनिट वेक्टर फाइंड ए यूनिट वेक्टर पैरेलल टू इट ये क्वेश्चन का लैंग्वेज मैंने चेंज कर दिया फाइंड ए यूनिट वेक्टर पैरेलल टू इट व्हाट विल बी द आंसर
अगर ये दिया जाता है तो बच्चे कर देते हैं फाइंड ए कैप बोलते हैं तो मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स कैन आंसर बट इफ आई राइट फाइंड ए यूनिट वेक्टर पैरेलल टू इट दे डोंट अंडरस्टैंड दिस इज द सेम क्वेश्चन मैम ए कैप है मैम वही हो जाएगा यूनिट वेक्टर ए कैप ही तो यूनिट वेक्टर पैरेलल टू इट आपको देखो एक्स वाई जेड में पूछा हुआ है ये वेक्टर है यूनिट वेक्टर पैरेलल टू इट मतलब 2i 3i 4i कुछ भी होगा तो अगर मेरे पास ए का कैप मिल जाएगा ए कैप देन ए वेक्टर ए यूनिट वेक्टर दिस यूनिट वेक्टर इटसेल्फ इज पैरेलल टू दैट अंडरस्टूड दिशिता दिशिता टेल मी यस मैम यूनिट वेक्टर की डेफिनेशन क्या है क्या किसके डेफिनेशन मैम व्हाट इज डेफिनेशन ऑफ यूनिट वेक्टर जस्ट आस्क अगेन what is the definition of unit vector in yesterday's class you are there yes ma'am I didn't understand all vectors we have done yesterday what do you mean by the term unit one magnitude one and having a direction that is unit vector so in this question we are asked something parallel the vector given so we will write it in the same line only you will do the same problem matlab in the same way you have to find a unit vector parallel to this that means you have to find out the unit vector the a cap again I am changing the question same question I am changing a is given to you 2i minus 3j plus 4k b is giving 3i plus 2j minus 2k you are asked to find a unit vector parallel to a plus b first question second question a parallel to a minus b what will be your answer tell me Find a unit vector parallel to a plus b. Second question, parallel to a minus b. Is anyone? Minus j. First upon root. First का बताओ. मैम five i cap. Five i cap. Minus j cap. Minus j cap. Plus 2k. Plus 2k cap. डिवाइडेड बाय रूट 30 रूट 5 के स्क्वायर प्लस 1 स्क्वायर 25 प्लस 1 26 प्लस 4 अंडर रूट 30 दिस इज द आंसर ऑफ क्वेश्चन नंबर 1 क्वेश्चन 2 आंसर आर्यन यू कैन आल्सो आंसर फाइंड ए यूनिट वेक्टर फाइंड ए यूनिट वेक्टर पैरेलल टू दिस मैम पैरेलल टू ए माइनस बी का जो वेक्टर आएगा उसके साथ यूनिट वेक्टर पैरेलल होगा कनक यू कैन आल्सो मैम आई कैप माइनस जे कैप आई कैप माइनस जे कैप मैम माइनस फाइव जे कैप होगा माइनस फाइव जे कैप होगा माइनस आई कैप होगा प्लस मैम माइनस आई कैप मैम माइनस आई कैप नहीं होगा माइनस आई कैप माइनस आई कैप माइनस फाइव जे कैप प्लस सिक्स के हम अपॉन रूट 62 यस मैम वन के स्क्वायर कितना है 62 आप इस टाइप के कोई भी प्रॉब्लम अभी कर सकते हो पैरेलल टू इट हम सिर्फ पैरेलल टू इट कर रहे हैं अभी परपेंडिकुलर टू इट आल्सो करेंगे फाइंड अ वेक्टर परपेंडिकुलर टू इट अभी सिर्फ पैरेलल चलो एक रिजोल्यूशन हो गया परपेंडिकुलर के लिए हमें प्रोडक्ट चाहिए आ गया समझ में कॉन्सेप्ट समझ में आ गया चार पांच वेक्टर्स दिए हुए पूछा हुआ है कि वेक्टर का जो रिजल्टेंट है उसका यूनिट वेक्टर फाइंड आउट करो तो आप क्या करोगे ऑल फाइव वेक्टर्स यू विल ऐड ठीक है एक्सिस वाइज ऑल फाइव वेक्टर्स यू विल ऐड देन विल टेक द मॉड वैल्यू
डिवाइड इट. इज द कॉन्सेप्ट अंडरस्टूड? आपको सिर्फ फिजिक्स में कॉन्सेप्ट सीखना है. एक ही कॉन्सेप्ट में यू कैन गेट 20-30 न्यूमेरिकल्स फ्रॉम डिफरेंट बुक्स. ओके, पैरेलल वाला हम आपका थोड़ा सा क्लियर हो गया मेरे हिसाब से. एनी डाउट यू कैन टेल मी. कनक, आर यू अंडरस्टैंडिंग? पैरेलल वेक्टर्स आप फाइंड आउट कर सकते हो, ठीक है? यस मैम. ओके, यू आर गिवन ए वेक्टर ए. ए इज इक्विवेलेंट टू 5i माइनस 3j. यू आर गिवन ए वेक्टर बी 3i प्लस 4j. आपको दिया हुआ है फाइंड ए वेक्टर. Find a vector having the same magnitude as B and parallel to A. क्या करोगे? Find a vector. Language समझना पड़ेगा. Find a vector same magnitude as A. Same magnitude as A, B कुछ भी दे सकते हो. Same magnitude as B but parallel to A. आया समझ में? Question कितना जल्दी change हो रहे हैं. अगर बुक में ये दिया हुआ है ना, मैं क्वेश्चन पेपर डालने के टाइम इसको ए कर दूंगी, इसको बी कर दूंगी, पूरा आंसर ही चेंज हो जाएगा. यू हैव टू अंडरस्टैंड हाउ इट इज कमिंग. डोंट डिपेंड 25 आई कैप माइनस 15 जे कैप अप टू 30 वेक्टर यूनिट वेक्टर ऑफ ए. क्या क्या, व्हाट इज द, व्हाट आर यू आस्किंग? इफ एनी क्वेश्चन यू आस्क, समवन इज गिविंग द आंसर. एज वन हु इज गिविंग द आंसर, टेल मी. मैम 25 आई कैप माइनस 15 जे कैप अपॉन रूट 34. एस एनीवन हुज डाउट, आई एम नॉट श्योर वेदर दिस क्वेश्चन इज, दिस आंसर इज करेक्ट और नॉट, वी विल प्रूव इट. बट बिफोर दैट, फाइंड अ वेक्टर सेम मैग्नीट्यूड एज बी. बी के मैग्नीट्यूड सेम होना चाहिए. आया समझ में? तो B के मैग्नीट्यूड पहले फाइंड आउट करो. बट पैरेलल टू A, वेक्टर कॉन्सेप्ट में एनीवन हु कैन हेल्प मी टू अंडरस्टैंड व्हाट इज रिटन? ये तो थ्योरेटिकल रिटन है, उसको मैं मैथमेटिकली लिखूं तो क्या लिखूंगी? एनीवन हु हैज अंडरस्टूड? बहुत इजी होता है अगर आप लैंग्वेज समझते हो. इफ यू आर हैविंग वेरी गुड इंग्लिश, आप हर लैंग्वेज यहाँ समझ रहे हो, तो आप इसको डिकोड कर सकते हो मैथमेटिकल वैल्यू में. मानसो टेल मी, फाइंड ए वेक्टर. फाइंड ए वेक्टर छोड़ दो, सेम मैग्नीट्यूड एज बी. बी का मैग्नीट्यूड कितना होता है? हिमांशु, अंडर रूट 3 स्क्वायर प्लस 4 स्क्वायर. तो आप ऐसे लिख सकते हो, बी का मैग्नीट्यूड इज बी मैग्नीट्यूड. ये ही है बी का मैग्नीट्यूड. हम फाइंड आउट करेंगे 3 स्क्वायर प्लस 4 स्क्वायर अंडर रूट, ठीक है? उसके आगे क्या दिया है? फाइंड द मैग्नीट्यूड सेम मैग्नीट्यूड एज बी बट पैरेलल टू ए. पैरेलल टू ए में मैं क्या मल्टीप्लाई करूंगी? पैरेलल टू ए, ए का यूनिट वेक्टर उसके साथ पैरेलल है, तो ए कैप. दिस थिंग यू हैव टू फाइंड आउट, बी मॉडुलस ए कैप. इस क्वेश्चन का आंसर है बी मॉडुलस ए कैप. मल्टीपल चॉइस में ऐसे ही पूछा जा सकता है. कभी दिया जाएगा इस क्वेश्चन आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन? यहाँ से देखो, मल्टीपल चॉइस में ऐसे हम कर सकते हैं बी कैप ए मॉड. बच्चे इसको भी टिक मार्क कर देंगे. फिर थर्ड में देते हैं ए कैप बी कैप, ये भी गलत है. फोर्थ में दे देंगे आपको, और क्या बाकी रहा? दोनों का मॉड वैल्यू. व्हिच वन इज करेक्ट? वंशिका, फर्स्ट वन. फर्स्ट वन. मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बनाना बड़ा इजी है. नहीं, इन एवरी क्लास वी मेक, बट इट इज वेरी डिफिकल्ट टू आंसर अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो. यस, नाउ टेल मी व्हाट इज बी ए कैप. This is the answer of this question. B A cap. B का mod value कितना है? Aryan, B का mod five. और A का modulus कितना है? Five I cap minus 3 J cap. Five I minus 3 J divided by root 34. तो इसको multiply कर दो. 5 into 5 25 I minus 5 3 are 15 J. 34. Answer given by Sanket. Yes or no? No, ma'am. Siddharth, no. Siddharth Jain, aap aage? Siddharth Jain. Bahut dino ke nahi the class mein. Where are you? Ma'am, roz to answer de raha hu class mein. Pata nahi, main to bolu Sanket, yes aa raha hai.
तीन बच्चे आंसर देते हैं, एक तो सिद्धार्थ जैन, एक संकेत, एक अमन। अमन पता नहीं आजकल कहाँ गए। मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स आर गोइंग टू हिल स्टेशन नाउडेज। यस मैम, बाहर गए। भीड़ भाड़ बढ़ाने के लिए केम्प्टी फॉल तक जा रहे हैं टू इनवाइट थर्ड वेव ऑफ कोरोना। ठीक है, आई होप दिस इज द बेस्ट टाइम टू डू प्रैक्टिस वर्क। इतना पढ़ो वेक्टर्स को, इतना न्यूमेरिकल्स कर दो। मैम हाउ डू वी नो कि ये बी मॉडुलस ए कैप पैरेलल है ए के। तुम यहाँ लैंग्वेज समझो ना, मैग्नीट्यूड किसका पूछा हुआ है, बी का पूछा हुआ है, बी का। तो पैरेलल किसके साथ है, ए के साथ है। यू आर कनक, कनक तुम ही आंसर दो। मैंने यहाँ थोड़ा सा चेंज किया, देखो मैंने बहुत ही कम इंक यूज किया, इसको ए कर दिया, इसको बी कर दिया। यू गिव मी द आंसर कनक, कम ऑन। A modulus B cap. A modulus B cap. Find out करो. कनक find out करो जल्दी। तुम्हारे ऊपर जो question पूछेगा उसी को सारे समझ के answer देना पड़ेगा। This is very good. Your answer is correct. A modulus B cap. Now, earlier it was B modulus A cap. A modulus B cap. What will be the answer? Dishita, you are not answering a single question. घर पे थोड़ा प्रैक्टिस टाइम बढ़ाओ और यहाँ क्लास में पार्टिसिपेट करो। क्लास इंट्रक्शन मार्क्स आर देयर फॉर योर इंटरनल असेसमेंट। अक्षिता और उमिता पहले भी आप आंसर दे रहे थे। 12y हम 12y प्लस 16j अपॉन 5 अपॉन 5 ये सही है। अदर्स टेल मी इज द आंसर करेक्ट। ये गलत है आंसर। ए का मैग्नीट्यूड कितना होगा, 5 स्क्वायर प्लस 3 स्क्वायर अंडर रूट 34 होगा। यस कनक, क्या प्रॉब्लम था तुम्हारा? नहीं, ए मॉडुलस कितना है बताओ पहले। व्हाट इज ए मॉडुलस? अंडर रूट 34। 5 स्क्वायर अंडर रूट, दिस इज योर अंडर रूट 34। ए मॉडुलस इनटू बी कैप, बी कैप क्या होगा? बी कैप होगा 3i प्लस 4j डिवाइडेड बाय 5। इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करोगे, अंडर रूट 34 मल्टीप्लाई होगा। कनक यू आर नॉट करेक्ट। आई समझ में अभी पर ए में तो आ गया मैम, आ गया। अभी समझ में आएगा, अभी इस टाइप के प्रॉब्लम में एक भी मिस्टेक नहीं होना चाहिए तुम्हारा। ठीक है, टेल मी ओके। ओके मैम। आई एम चेंजिंग न्यूमेरिकल्स नाउ। यू आर गिवन, कोई भी प्रॉब्लम आपको दिया हुआ है उसमें एक अननोन वैल्यू है। ठीक है, यू आर गिवन 0.2i प्लस 0.3j प्लस लैम्डा के एन यूनिट वेक्टर। क्वेश्चन में दिया हुआ है एन यूनिट वेक्टर इज दिस, फाइंड लैम्डा। एक यूनिट वेक्टर इस फॉर्मेट में दिया हुआ है, आपको लैम्डा की वैल्यू फाइंड आउट करना है। यस एनीवन, हैव यू अंडरस्टूड द क्वेश्चन? लैंग्वेज चेंज होके सेम पैटर्न क्वेश्चन आपको। What is the value of lambda? कितना है आपका? Root of 0.89. Under root 0.89. Others? Aryan, बताओ। ये vector itself is unit vector. तो क्या करोगे? This vector itself is unit vector. Tell me. Is equal to 1. मैम तो वी विल राइट लाइक इज इक्वल टू 1। अरे इसका मॉडुलस वैल्यू इज इक्वल टू 1 मैम, इसका मॉड वैल्यू -0.15। यूनिट वेक्टर का मीनिंग है इसका, ये अगर यूनिट वेक्टर हो गया तो इसका मॉड वैल्यू इक्वल टू 1। एनी डाउट हियर वंशिका? मॉड वैल्यू इसका 1 है, ऐसे समझ में? तो मॉड वैल्यू कितना होगा?
अंडर रूट को स्क्वायर भी कर दो कुछ नहीं होगा 0.04 प्लस 0.09 प्लस लैम्डा स्क्वायर इज इक्वल टू 1 तो लैम्डा स्क्वायर कितना है अंडर रूट 0.75 अच्छा ये 0.891 वाज गिवन इज रॉन्ग 0.87 आएगा मैम 0.87 है 0.87 is the concept understood? Okay. Addition subtraction समझ में आ गया? Addition and subtraction you have understood? Tell me okay. Then we'll move. खत्म नहीं होगा actually जितना भी करो ये problem खत्म ही नहीं होगा but somehow you have to accept that it is over now. ठीक है? Let us start multiplication. Multiplications के बाद फिर addition, subtraction सबको mixed problem आएगा. Resolution सारे mix हो जाएगा. And it will continue up to the last chapter of class 12. 11th में start हो गया. Up to the last chapter of class 12 it will continue. Now you see, you are having multiplication. There are two things here. Multiplication are in two different ways. One is your scalar product. इसको बोलते हैं scalar product. The other one is vector product. You are having two product. One is your scalar product. The other one is vector product. Scalar product is dot. इसको बोलते हैं dot product. और ये बोलते हैं cross product. इसके नाम है cross product. ठीक है? One is cross product. One is dot product. Suppose you are writing A dot B. बचपन में लिखते थे 5 into 5 25. अभी नहीं लिख सकते हैं. यहाँ भी लिखते थे 5 into 5 25. We have used both the symbols. Now it is restricted. A dot B. Here it is A cross B. A dot B. The formula is A mod B mod cos theta. Dot product means cos theta product. A cross B means it is A modulus, B modulus, sine theta with a vector. Because this is a vector. ये जो resultant आएगा, ये जो resultant term आएगा, that is a scalar quantity. This will come as a scalar quantity. इसका direction नहीं होगा, only magnitude. But here the resultant is a vector quantity. Here the resultant is a vector quantity. Kanak, understood? Write down. One is your scalar quantity, the other one is a vector. ठीक है? A dot B जहां भी बोला जाएगा आप immediately A B cos theta लिखोगे. A cross B पूछा हुआ है मतलब A B sin theta. This is the formula. Are you understanding? Yes. मैम आपने ए बी साइन थीटा के बाद कुछ लिखा हुआ है ना कैप लगा के क्या लिखा एन कैप दैट इज वेक्टर क्वांटिटी मींस कोई एक डायरेक्शन मुझे यूनिट वेक्टर डायरेक्शंस का देना पड़ेगा दिस इज योर एन कैप एन इज एनी आर्बिटरी डायरेक्शंस बट जो डायरेक्शन दिया हुआ है उसी का यूनिट वेक्टर है वेक्टर जिस डायरेक्शन में आ रहे हैं बिकॉज दिस इज अ वेक्टर क्वांटिटी मेन चीज आपको समझना पड़ेगा ये दो वेक्टर क्वांटिटीज उसका मैंने डॉट प्रोडक्ट करा है लेकिन मेरे का रिजल्टेंट आ रहा है स्केलर क्वांटिटीज दो वेक्टर क्वांटिटीज का मैंने क्रॉस प्रोडक्ट करा है रिजल्टेंट आ रहे वेक्टर क्वांटिटीज ये फिजिक्स का एक मेन रूल है बच्चे इसी को भूल जाते हैं आपको सामने दिया है वर्क डन वर्क डन की फार्मूला क्या है एनीवन हू कैन टेल मी क्लास 9th में मैम एफ एस कॉस थीटा एफ एस कॉस थीटा दैट मींस इट इज एफ डॉट एस एफ डॉट एस था आपको नहीं पढ़ाया गया था आपको सिखा दिया गया था वर्क डन इज एफ एस कॉस थीटा नहीं तो फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट थीटा को जीरो डिग्री लेके क्लास 9th में बट नाउ यू टेल मी वर्क डन इज एफ डॉट एस एफ एस कॉस थीटा इसके पास ये दो वेक्टर का मल्टीप्लीकेशन है ए फोर्स इज ए वेक्टर डिस्प्लेसमेंट इज ए वेक्टर बट वर्क डन इज स्केलर व्हाई
हम क्रॉस प्रोडक्ट मतलब डॉट प्रोडक्ट होता है बिकॉज़ इट इज द डॉट प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर क्वांटिटीज दिस शुड बी योर आंसर दो आपका अलग होते हैं एक तो इलेक्ट्रिक करंट एक होता है वर्क डन ये दोनों के पास डायरेक्शन भी है मैग्नीट्यूड भी है बट बोथ आर स्केलर्स ओनली थिंग इज दे आर हैविंग दे आर द स्केलर प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर्स ये फिजिक्स का आंसर है मैथमेटिक्स में आप दे सकते हो वो आपका कम्यूटेटिव रूल्स नहीं फॉलो करते हैं जितना रूल्स है एडिशन का उसको नहीं फॉलो करते हैं जो नॉर्मल मैथमेटिकल एडिशन ये वेक्टर एडिशन रूल है वो फॉलो नहीं करते हैं लेकिन फिजिक्स का आंसर है दिस इज द स्केलर प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर क्वांटिटीज कनक अंडरस्टूड कनक इसको कहीं लिखो यस मैम वर्क डन इज स्केलर बिकॉज इट इज अ स्केलर प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर्स पहले स्केलर प्रोडक्ट क्लियर करते हैं उसके बाद आएंगे वेक्टर प्रोडक्ट पहले लेट अस टेक स्केलर प्रोडक्ट डॉट प्रोडक्ट दो वेक्टर्स के बीच में हम डॉट प्रोडक्ट कराएंगे आवर टॉपिक इज डॉट प्रोडक्ट सपोज यू आर गिवन टू वेक्टर्स अगेन ए इज इक्वल टू टू आई माइनस थ्री जे प्लस फोर जे बी इज इक्विवेलेंट टू थ्री आई प्लस टू जे माइनस टू के आपको ए डॉट बी फाइंड आउट करना है इसको फाइंड आउट करने के लिए आपको यूनिट वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट सीखना पड़ेगा यूनिट वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट एक बार सीख लो डॉट प्रोडक्ट ऑफ यूनिट वेक्टर आई डॉट आई आई क्या होता है यूनिट वेक्टर अलोंग एक्स एक्सिस ये भी अलोंग एक्स एक्सिस तो आई स्क्वायर कॉस कितना एंगल होगा यहाँ दोनों एक्स एक्सिस में जीरो डिग्री दिस इज इक्वल टू वन आई इक्वल टू वन जे डॉट जे भी जे स्क्वायर कॉस जीरो वन होगा के डॉट के कितना होगा वन क्योंकि सबका मैग्नीट्यूड वन है डायरेक्शन सेम है कॉस जीरो इज वन तो इसीलिए वैल्यू वन अगर मैंने आई डॉट जे ले लू जीरो आई जे कॉस 90 डिग्री आ जाएगा कॉस 90 मीन्स वैल्यू इज जीरो आई डॉट जे जे डॉट के और के डॉट आई ये सारे जीरो होते हैं आई के यूनिट वेक्टर अगर सेम डायरेक्शन में है तो स्केलर मल्टीप्लीकेशन एग्जिस्ट करेगा और उसका डिफरेंट डायरेक्शंस में तो स्केलर मल्टीप्लीकेशन आपका जीरो डिफरेंट मीन्स परपेंडिकुलर डायरेक्शन में है देन द मल्टीप्लीकेशन इज जीरो डॉट प्रोडक्ट इज जीरो ये लेफ्ट हैंड साइड ये कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है कनक आयुष शर्मा अक्षिता और कोई तो आंसर दो और क्लास में उनका लिखाना बोलते हैं और कौन है काना वेयर आर यू काना मैम कैन यू रिपीट योर वॉइस वाज ब्रेकिंग आई डॉट आई जे डॉट जे के डॉट के इज वन दिया सुने डॉट प्रोडक्ट में अगर सेम यूनिट वेक्टर होगा तो वन हो जाएगा ऐसा समझ में क्यों वन होगा दैट आल्सो आई हैव रिटन आई स्क्वायर कॉस जीरो डिग्री आई स्क्वायर के वैल्यू वन होता है और कॉस जीरो इज वन एनी डाउट हियर आई स्क्वायर कॉस जीरो जे स्क्वायर कॉस जीरो के स्क्वायर कॉस जीरो लेकिन जब आप आई डॉट जे लेते हैं तो आई जे कॉस 90 डिग्री हो जाता है कॉस 90 जीरो अलग से आर यू अंडरस्टैंडिंग यू हैव टू रेस्पॉन्ड ये नहीं कि कहीं घूम रहे हो यस मैम वेरी गुड पहली बार इमीडिएट रेस्पॉन्स दिया है दृशन दृशन आर यू हियर ना कहीं इसको ऑन करके मार्केट चले गए दृशन देखो सचमुच मार्केट में घूम रहे हैं यही होता है ऑनलाइन एजुकेशन का फ्यूचर एस और नो कान्हा इज नॉट रेस्पॉन्डिंग गौतम कुमार आर यू अंडरस्टैंडिंग गौतम कुमार यस मैम देन टेल मी व्हाट इज ए डॉट बी आपको आई आई के साथ एग्जिस्ट करेगा आई जे के साथ जीरो हो जाएगा आई के साथ जीरो हो जाएगा जे जे करेगा जे आई जीरो जे के जीरो फाइंड आउट करो कितना हो सकता है
ये दोनों का डॉट प्रोडक्ट क्या बी वेक्टर में क्या लिखा हुआ है? यूनिट वेक्टर जरूरत नहीं है, आप सीधे डायरेक्ट इसको मल्टीप्लाई कर सकते हो। मैम मैं बी वेक्टर का पूछ रहा हूं लिखा हुआ क्या है। 3i, हाँ आपका आवाज अभी क्लियर आया। 3i प्लस 2j माइनस 2k। दिशिता यू कैन आंसर आल्सो। मामी बताओ। अरे 3 2 6 नहीं बोल सकते हम? यस मैम। आई आई के साथ एग्जिस्ट करेगा, जे जे के साथ, के के साथ एग्जिस्ट करेगा और सब जीरो हो जाएगा। तो हमें इतना मल्टीप्लिकेशन नहीं आ रहा है, हम इमीडिएटली बोल दें 3 2 6 प्लस 2 माइनस 3 कितना कितना है ये माइनस 6 ये प्लस 4 माइनस 2 माइनस 8 तो टोटल कितना है मेरे पास माइनस 8 a डॉट b इज माइनस 8 किसको समझ में नहीं आ रहा है और सब जीरो हो गया लिखने की भी जरूरत नहीं है और सब जीरो हो गया क्योंकि आप 2i को लेके 2j के साथ मल्टीप्लाई करोगे ij 0 ik 0 फिर 3j को x के साथ मल्टीप्लाई करो 0 ये एग्जिस्ट करेगा ये 0 4k i के साथ 0 j के साथ 0 k के एग्जिस्ट करेगा कनक क्लियर है कनक इज इट क्लियर यस मैम ओके नाउ a डॉट b इज माइनस 8 तो a डॉट b को हम क्या लिखते हैं a modulus b modulus cos theta is equivalent to minus 8 अभी what is cos theta you can find out the angle minus 8 divided by a का mod value b का mod value tell me then you can write theta theta कितना है cos inverse ये सारे चीज as complete the answer Minus 8 divided by root 29 into root 17, you are telling. Root 29. Yes, ma'am. 2 square plus 3 square plus 4 square. 16. 9. 55, 4, 29. Okay. 3 square plus 2 square plus 2 square. 9, 4, 4. 493 बड़ा मजा आता है बच्चों को ये मैथमेटिक्स कहीं भी देखते हैं ना मल्टीप्लाई कर लेते हैं जरूरत नहीं है ठीक है फिजिक्स जो होता है मैथमेटिक्स को यूज करता है लेकिन सारे जो बेनिफिट लेके ना आगे निकल जाते हैं अभी आपको दैट इक्वेशन 3 वेरिएबल इक्वेशन है डायमेंशंस में आगे भी आएगा एक्स वाई जेड 3 वेरिएबल का इक्वेशन है हमें खाली एक्स वाई जेड के वैल्यू चाहिए आप उस इक्वेशन को कैसे सॉल्व किया हमें कोई नहीं जरूरत है कोई मार्क्स भी नहीं है अंडरस्टैंडिंग कनक आपको इतने बड़े इक्वेशन दिया हुआ है सी आपको इतने बड़े इक्वेशन दिया है 3x माइनस 2y प्लस 2z इज इक्विवेलेंट टू 3 3x माइनस 4y प्लस 5z इज इक्विवेलेंट टू 5 4x माइनस 2y प्लस 3z इज इक्वल टू 7 आप बोलोगे कि इसको सॉल्यूशन करने के लिए तो मुझे हाफ एन आवर लग गया बट फिजिक्स डिपार्टमेंट इज गिविंग 0 फॉर दिस सॉल्यूशन आपको सिर्फ x का वैल्यू लाओ y के वैल्यू लाओ z के वैल्यू लाओ फिर आगे जो प्रोसीज्योर है उसको करो आर यू अंडरस्टैंडिंग एक्स मेरा करंट है अलोंग दिस रेजिस्टेंस वाई करंट अलोंग दिस रेजिस्टेंस जेड करंट अलोंग दिस रेजिस्टेंस तो मुझे उसका पोटेंशियल ड्रॉप निकालना है आर यू अंडरस्टैंडिंग व्हाट आई एम टेलिंग कनक कनक समझ में आ गया सिर्फ आंसर से आंसर से मतलब है हमारे इसका आंसर से मतलब क्योंकि हमें तो मैथमेटिक्स का एक टूल जैसे यूज करो आया समझ में मैम फिर भी मैम एमसीक्यू में ये थोड़ी ना ऑप्शन आएगा मैम कॉस इनवर्स तो फिर मैम पूरे फ्रैक्शन में ही तो आएगा नहीं एमसीक्यू में भी यही ऑप्शन आएगा
मोस्ट ऑफ द टाइम एमसीक्यू इज गिविंग दिस ऑप्शन. फिजिक्स के क्वेश्चन देखो, मोस्ट ऑफ द टाइम्स यू विल गेट दिस ऑप्शन. कुछ बच्चे बोलते हैं मैथमेटिक्स अगर बहुत ही अच्छा आता है तो फिजिक्स इजियर होता है. तो फिर मैम इससे आइडिया नहीं मिल जाएगा कि क्या फॉर्मूला अप्लाई करना है? हाँ. तो फिर मैम ऐसा ऑप्शन तो मैम मैंने कहीं पे भी नहीं देखा है कि मतलब ऐसे दो इरेशनल नंबर मल्टीप्लाई हो रहे हैं. फिजिक्स के क्वेश्चन किए हो कभी? फिजिक्स के डॉट प्रोडक्ट क्रॉस प्रोडक्ट का एमसीक्यू किए हो कभी इससे पहले? यस मैम किए तो है. तो नहीं मिला मैम ऐसे तो कहीं नहीं मिले मैम. ठीक है, नहीं मिला तो करो और क्या, टाइम है ज्यादा करो, लेकिन आइडिया तो मिल ही जाएगा इसमें से. इतना ही लिखने से तो आपको एमसीक्यू में आइडिया मिल जाएगा कि इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन है. कितना बड़ी बात है 29 × 17. अब तो नहीं मैम, मैं कह रहा था कि जैसे किसी को फॉर्मूला नहीं पता रहता, लेकिन तो हमारे थ्योरेटिकल क्वेश्चन में वी गिव मार्क्स अप टू दिस. अंडरस्टूड? आया समझ में? यस मैम. Now we have already started dot product. Dot product, cross product दोनों का एक साथ ले लेते हैं, फिर दोनों का equation करेंगे. The next one is your cross product. Cross product मैं एक बार सिखाती हूँ. Cross product को सीखने के लिए सबसे easy method यही है. Suppose this is a rotating circle. यहाँ I है, connect, देख लो, J है, सारे same direction में चल रहे हैं. I, J, K ऐसे घूम रहे हैं. I cross J is K. J cross K is I. Tell me what is K cross I? J. J. What is J cross I? अगर मैं उल्टा डायरेक्शन में गई तो J cross Nine. I. Minus K. Minus K. Minus K. Start writing. I cross J is equal to K. J cross K is equal to I. K cross I is equivalent to J. देन इसका उल्टा ले लो, जे क्रॉस आई इज इक्वल टू माइनस के, के क्रॉस जे इज माइनस आई, आई क्रॉस के इज माइनस जे. इसके अलावा अगर आपको ये दिया हुआ है आई क्रॉस आई कितना हो जाएगा, आई स्क्वेयर क्रॉस साइन जीरो डिग्री, साइन जीरो इज जीरो, आई स्क्वेयर साइन जीरो डिग्री, तो ये जीरो हो जाएगा. आई क्रॉस आई, जे क्रॉस जे, के क्रॉस के, ये तीनों आपको जीरो देंगे. अंडरस्टूड? फॉर्मूला अंडरस्टूड? यस मैम. यस मैम. क्रॉस प्रोडक्ट, अगर डॉट प्रोडक्ट होता है तो आई डॉट आई वन होता है, लेकिन आई क्रॉस आई हो जाएगा तो ये जीरो हो जाएगा. ओके कनक, टेल मी. आर्यन, कुछ बच्चे छोड़ दिए, उतने इतना मैथमेटिक्स पढ़ पढ़ के बोर हो गए. यस मैम. मैम व्हाई द आई क्रॉस जे इज इक्वल टू के? व्हाट इज आई क्रॉस आई इज इक्वल टू 0? व्हाई आई क्रॉस आई इज 0? मैम व्हाई आई क्रॉस जे इज इक्वल टू के? ओके. I modulus J modulus sin 90 degree. आपका ये I vector है, ये J vector है. If you are taking the cross product, you have to apply right hand thumb rule. I के ऊपर आप ये fingers रखोगे, आप इस side I से J तक आओगे. This is the cross product vector. Mathematically, I cross J is this vector, thumb. You set your fingers. ये आपका fingers है, ये आपका thumb है. So if you call it thumb rule, this is your thumb rule. आज पर thumb rule, अगर आपका fingers ये है और thumb ऐसे दिखाई जा रहे हैं, ऊपर की तरफ दिखाई जा रहे हैं, तो I J, तो ये x axis हो गया, ये y axis हो गया, इसके साथ perpendicular कौन सा axis रहा? X y axis का perpendicular z axis, z axis का coordinate क्या है? K. K. इसीलिए I cross J is K. आप ऐसे नहीं पूछ सकते हो वन प्लस वन टू क्यों है. अंशिका ए वानी, आप यही पूछ रहे हो वन प्लस वन टू क्यों है, टू प्लस टू फोर क्यों है,
a plus b ke whole square aise kyun diya hua hai, these are mathematical formula but I have given you the explanation here. I is along x axis, j is along y axis. तो इन दोनों का क्रॉस प्रोडक्ट जो होता है वो थंब रूल में एक्सप्लेनेशन है. तो ये कॉइल्ड फिंगर्स है, आप आई से जे तक जाओगे तो थंब परपेंडिकुलर आउटवर्ड, दैट इज योर पॉजिटिव के. अगर मैं जे क्रॉस के करती, ये जे क्रॉस आई करती, तो जे से मेरे ये फिंगर्स जे के ऊपर रहेगा, जे से मैं आई तक कर्ल करूंगी, देन व्हाट इज द डायरेक्शन? नेगेटिव माइनस के. Yes, tell me. Mom, I cross J will be minus K. I cross J will be minus K? Nahin. I cross J will be plus K. I cross J to ye hai na, upar. I cross J plus K. J cross I. Are you samajhmein? J cross I. Haan, ma'am, hi ulta wala bol raha tha, ma'am. Haan, tu mangi itne ulta wala bol rahe thi. Any more doubt? ये सिर्फ वैल्यू है, अभी फाइंड आउट करेंगे इनका क्रॉस प्रोडक्ट. यू हैव रिटन द वैल्यूज व्हाट आई थिंक, नहीं तो वो सर्कल याद करो, आई के आगे जे के आगे के, आई क्रॉस जे इज के क्रॉस जे इज आई, ठीक है, के क्रॉस आई इज जे. नाउ हाउ टू फाइंड आउट द क्रॉस प्रोडक्ट? क्रॉस प्रोडक्ट फाइंड आउट करने के लिए हमारे पास दो मेथड है, जैसे आपका नॉर्मल मेथड है. अगर मैंने यहाँ दे दिया एक क्रॉस बी, बच्चे इसमें लग जाते हैं, टू आई फिर क्रॉस प्रोडक्ट करके ये पूरा लिखते हैं, थ्री आई प्लस टू जे माइनस टू के, एक का हो गया, फिर लिखते हैं माइनस थ्री जे, फिर क्रॉस प्रोडक्ट, थ्री आई प्लस टू जे माइनस टू के, फिर लिखते हैं प्लस फोर के. बहुत लेंदी मेथड हो जाता है, क्रॉस प्रोडक्ट थ्री आई प्लस टू जे माइनस टू के. इसके बाद देखते हैं आई क्रॉस आई जीरो हो गया, आई क्रॉस जे कितना हो जाएगा, आई क्रॉस जे इज के, तो आपका पहला आंसर क्या आ रहा है, फोर के, पहला आंसर आपका फोर के आ रहा है. नेक्स्ट टू आई माइनस टू के, तो माइनस टू टू फोर हो गया, आई क्रॉस के आई जे के, आई क्रॉस जे इज माइनस जे, प्लस फोर, प्लस फोर जे, इसके टर्म प्लस इतना आ गया, लाइक दिस यू कैन फाइंड आउट. बट द बेस्ट मेथड इज योर मैट्रिक्स मेथड, दिस बेस्ट मेथड इज योर मैट्रिक्स मेथड. मैट्रिक्स मेथड हम कैसे करेंगे, क्विक सॉल्यूशंस के लिए हम इन तीनों का कोएफिशिएंट को लिखते हैं. यहाँ समझो आई गैप देके जे, गैप देके के, फिर इन तीनों का जो कोएफिशिएंट है उसको ऐसे एंट्री करते हैं, टू माइनस थ्री प्लस फोर, देन थ्री प्लस टू माइनस टू. इसके बाद दो बाउंड्री दे देते हैं, राइट डाउन इट, ठीक है, कनक अंडरस्टूड? कनक लिख लिया उसको, यू कैन डू बाय दिस मेथड, वी विल डू बाय दिस मेथड, देन वी विल मैच फॉर क्रॉस प्रोडक्ट. नाउ फॉर दिस मेथड, सपोज मुझे आई से मल्टीप्लाई करना है, यहां से सीखो, आई से मल्टीप्लाई करना है, तो मैंने आई के कलम को पूरा बंद कर दूंगी, आई की जो कलम है इसको मैं बंद कर दूंगी, आई हैव नॉट सीन एनीथिंग, आई हैव क्लोज दिस टू, वट एवर इज लेफ्ट आई विल स्टार्ट मल्टीप्लीकेशन, माइनस थ्री के साथ माइनस टू, देन माइनस दिस, दिस इज द डायरेक्शन, माइनस थ्री माइनस टू कितना हुआ, थ्री टू जर सिक्स, माइनस प्लस टू प्लस फोर कितना हुआ, माइनस एट, आई के काम खत्म हो गया. नेक्स्ट मैं आऊंगी जे के साथ, जब मैं जे के पास आऊंगी जे को भी बंद कर दूंगी, जे को बंद कर दूंगी, ठीक है, जे को बंद कर दूंगी, और यहाँ माइनस जे लिखूंगी तो राइट हैंड साइड से स्टार्ट करूंगी, राइट हैंड साइड से मल्टीप्लाई करूंगी, प्लस जे लिखूंगी तो इस साइड से मल्टीप्लाई करूंगी, राइट हैंड साइड से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर इंटू थ्री कितना, ट्वेल्व, माइनस माइनस टू इंटू टू माइनस फोर. एस मैम लेफ्ट टू राइट पॉजिटिव होगा, लेफ्ट टू राइट, लेफ्ट से राइट करेंगे तो पॉजिटिव होएगा. अच्छा लेफ्ट टू राइट करेंगे तो पॉजिटिव होगा, आई हैव टेकन इट फ्रॉम
फोर थ्री, हाँ ये पॉजिटिव होगा, अगर मैं माइनस करती तो लेफ्ट ये वाला उल्टा होता, ये पॉजिटिव होगा। वही एक बार कर लो उसके बाद समझाते हैं फिर दोबारा। देन प्लस प्लस के क्या, के को बंद करो, के को बंद करने के बाद आपके पास क्या रह गया, टू इंटू टू लेफ्ट टू राइट, टू इंटू टू फोर, माइनस थ्री इंटू माइनस थ्री तो कितना, प्लस नाइन। टोटल वैल्यू कितना आ गया, टोटल मेरे पास कितना आया, सिक्स माइनस एट माइनस टू आई, ट्वेल्व प्लस फोर कितना, टेल मी, सिक्सटीन जे कैप प्लस थर्टीन के कैप। एनीवन वाज डन बाय दिस मेथड, कोई भी इस मेथड में किया है क्या जो इसको रिजल्ट वेरीफाई करेगा, इज इट कमिंग द सेम ऑन, मैचिंग एग्जैक्टली, टेल मी व्हिच वन इज इजियर। मैम मैट्रिक्स मेथड, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड, मैट्रिक्स और ऑर्डिनरी मेथड, मैम मैट्रिक्स, मैट्रिक्स मेथड इज इजियर, मैथमेटिक्स में आप मैट्रिक्स मेथड करोगे, यही मैट्रिक्स मेथड में दोबारा समझा रहे हूँ, वेट, मैट्रिक्स मेथड में डिटेल समझा रहे हूँ बिकॉज इट इज अ क्विकेस्ट मेथड, मैट्रिक्स मेथड क्विकेस्ट देखने के लिए यू कम, सपोज आई हैव गिवन यू ए आई प्लस बी जे माइनस सी के, इसमें से मुझे मल्टीप्लाई करना है, ओके पी आई माइनस क्यू जे प्लस आर के, इसको क्रॉस प्रोडक्ट करना है, तो हाउ विल डू, मैट्रिक्स मेथड में यहाँ दोबारा करके दिखा रहा हूँ, आप क्या करोगे, आई जे के, आई जे के आप ऊपर लिख दिए, इसके कोफिशिएंट ए, इसका बी, इसका माइनस सी, प्लस माइनस का केयर लोगे, पी इज हियर माइनस क्यू इज हियर प्लस आर इज हियर, गिव द ब्रैकेट, ठीक है, इसके बाद इसको स्मॉल ब्रैकेट्स में कन्वर्ट कर लो, जैसे मैथमेटिक्स वाला करते हैं, दिस इज इक्विवेलेंट टू, मुझे आई के ब्रैकेट बनाना है, तो आई का ये दोनों मैंने बंद कर दिया, मेरे पास रहा बी माइनस सी माइनस क्यू आर, सपोज मैंने प्लस जे करना चाहिए, सपोज मैंने माइनस जे, प्लस जे माइनस जे दोनों आपके हाथ में है, प्लस जे करोगे तो राइट हैंड साइड लाओगे, माइनस जे करोगे तो लेफ्ट से आओगे, माइनस जे करोगे तो फिर आप ए पी माइनस सी आर, ये लेफ्ट हैंड साइड, प्लस के करोगे तो ये ए पी बी माइनस क्यू, नाउ यू टेल मी इसका मल्टीप्लीकेशन कैसे होता है, ये बी से आर तक होगा फिर माइनस होके ऐसे जाएगा, बी इंटू आर माइनस दिन दिस टू मल्टीप्लीकेशन, टेल मी व्हाट इज द फाइनल आंसर, आई इंटू एस कनक, टेल मी वन, अक्षिता टेल मी वन, बी आर माइनस क्यू सी, बी आर माइनस क्यू सी, नेक्स्ट माइनस जे क्या लिखो, माइनस जे लिखा है तो क्या फर्क पड़ा, क्या फर्क पड़ा, प्लस जे लिखेंगे तो जस्ट माइनस जे क्या हुआ, लेफ्ट साइड से लिए थे, प्लस जे लूंगी तो यहाँ सी आर लिखूंगी, यहाँ एपी लिखूंगी, जस्ट अपोजिट होगा, आया समझ में, अगर मैं इस टर्म को, इसी टर्म को मैंने यहाँ प्लस जे लिखती तो मेरे यहाँ ब्रैकेट में माइनस सी आर ए पी रहता, ये आता, अगर प्लस जे लिखूंगी तो सेम चीज आ जाएगा, माइनस जे में जो वैल्यू है प्लस जे में भी वही वैल्यू आएगा, लेकिन प्लस माइनस साइन सही रहेगा, तो के लिए माइनस ए क्यू माइनस बी पी, आया समझ में, मैट्रिक्स मेथड इज अंडरस्टूड, टेल मी मैट्रिक्स मेथड अंडरस्टूड, अग्निश, यस अग्निश आर यू प्रेजेंट टुडे, यस मैम, न्यू
मंकीज कहाँ हैं? ये खाली आर्यन सिन्हा का आंसर आ रहा है इस मैडम. अग्निश साहा कभी आप आंसर नहीं दे रहे हो. यस मैम. कभी आंसर दिए हो आज तक? यस मैम. हम तो नहीं सुने. आरव शर्मा आर यू अंडरस्टैंडिंग? आरव शर्मा चार पांच बच्चे के लिए इस मैडम हो रहे हैं, दूसरे पता नहीं. नो आइडिया व्हाट दे आर डूइंग. ओके नाउ गिव मी योर अटेंडेंस. वेक्टर्स पूरा ओपन है आपके लिए. वेक्टर्स पूरा हम कर चुके हैं. यू डू योर न्यूमेरिकल्स. इसको कंटिन्यू करेंगे हम वेक्टर्स आगे और दो पीरियड बड़ा अच्छा क्वालिटी वाला न्यूमेरिकल्स करेंगे कम प्रिपेयर. एंड क्लासरूम इंटरेक्शन विल स्टार्ट नेक्स्ट वीक. क्लासरूम इंटरेक्शन आपका मार्किंग स्टार्ट होगा आपका आंसरिंग स्टाइल से कम प्रिपेयर. यस टुडेज अटेंडेंस आरव ग्रेवाल ऑन लीव. आरव शर्मा प्रेजेंट. अग्निश प्रेजेंट मैम. ऐश्वर्य प्रेजेंट मैम. आकांक्षा प्रेजेंट मैम. अक्षिता प्रेजेंट मैम. अमन अमन कहीं विदेश गया है क्या? नहीं है पूरे एरिया में. नेक्स्ट आर्यन प्रेजेंट मैम. आर्यन कुछ घर में प्रैक्टिस कर रहे हो? यस मैम. अच्छा लग रहा है फिजिक्स? यस मैम. ओके आयुष प्रेजेंट मैम. भव्य मिश्रा प्रेजेंट मैम. दमन दमन कहाँ चला गया? अभी तो था दमन एब्सेंट. देवांश देवांश रेज योर हैंड इफ योर माइक इज नॉट वर्किंग. नहीं ये दोनों भाग गए. दृशन दृशन आर यू प्रेजेंट? ये भी नहीं है. इतना टाइम नहीं दे पाते एक्चुअली बहुत बिजी पर्सन है. मीटिंग में तो है. मीटिंग में है क्या? मीटिंग में ऐसे है बोला जाता है वो सारे कनेक्ट करके चले जाते हैं अपने बड़े बड़े बिजनेस कहीं पड़ा होगा देखभाल करने चले जाते हैं बच्चे बड़े सीरियस बच्चे हैं हमारे. गौतम कुमार गौतम कक्कड़ प्रेजेंट मैम. प्रेजेंट मैम. ओके जयंत जयंत आर यू प्रेजेंट? कनक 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 सिंसियर वन. कुंजल प्रेजेंट मैम. कुंजल तुमने एक भी आंसर नहीं दिया कभी भी. समझ में आ रहे कुंजल? यस मैम. नहीं नहीं पीछे फिर बाद में जाके ट्यूशन कहीं पढ़ोगे. अरे क्लास में समझा करो सारे डाउट्स यहीं क्लियर करो. लक्ष्य प्रेजेंट. लीना आर यू प्रेजेंट? नो रेस्पॉन्स. प्रज्ञा प्रज्ञा आर यू प्रेजेंट? प्रेजेंट. ऋषभ प्रेजेंट. शाश्वत शाश्वत आर यू प्रेजेंट? नो. श्रेया श्रेया आर यू प्रेजेंट? नो. सिद्धांत शर्मा प्रेजेंट मैम. सिद्धांत जैन प्रेजेंट मैम. ओके वाणी प्रेजेंट मैम. वंशिका प्रेजेंट मैम. श्रेया मिश्रा प्रेजेंट. श्रेया मिश्रा प्रेजेंट. ओके नेक्स्ट है आपका अरविता. नो दिखाई जा रही है यहाँ लेकिन आपका रेस्पॉन्स नहीं है. संकेत प्रेजेंट मैम. संकेत अभी तक हो या नहीं? प्रेजेंट